कई दिन पहले भिकमपुर से लापता हुई नाबालिग किशोरी को कोतवाली पुलिस ने उसके प्रेमी के साथ लक्सर रेलवे स्टेशन से दर्द दबोचा। पुलिस ने इस मामले में अपहरण का मुकदमा दर्ज कर रखा था। पुलिस तभी से उनकी तलाश कर रही थी। पथरी थाना क्षेत्र के बुढ़ाहेड़ी गांव निवासी अलीम की कोतवाली क्षेत्र के भिकमपुर गांव में रिश्तेदारी है, जिसके चलते उसके परिवार के लोगों का वहां पर काफी आना जाना है। बताया जाता है कि काफी दिन पहले आलिम के बेटे नदीम का उनके रिश्तेदार घर के निकट की रहने वाली एक युवती के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा था। इसकी जानकारी परिजनों को लगी तो इसके बाद नदीम किशोरी को लेकर फरार हो गया। किशोरी के परिजनों ने उसकी काफी तलाश की, लेकिन उनका कोई अता पता नहीं चल सका। इस पर किशोरी के परिवार वालों ने आरोपी नदीम, उसके चचेरे भाई नाजिम व भिक्कमपुर निवासी दिलशान व शहीद के खिलाफ अपहरण का मुकदमा दर्ज कराया था। पुलिस तभी से उनकी तलाश कर रही थी। कोतवाल अमरचंद शर्मा ने बताया कि दोनों को बृहस्पतिवार की सुबह मुखबिर की सूचना पर लक्सर रेलवे स्टेशन से बरामद कर लिया है और किशोरी का मेडिकल कराया जा रहा है तथा इसी के साथ आरोपी को कोर्ट में पेश करने की तैयारी की जा रही है। लक्सर से दिलशाद अंसारी की रिपोर्ट है वो अभियुक्त के कब्जे से बरामद कर ली गई हैं और अभियुक्त को सुसंगत धाराओं में अरेस्ट करके इसे श्रीमान न्यायालय के समक्ष प्रोड्यूस किया जा रहा है।